आस रे गुरुजी ने मन मारा सतगुरुदेव जी को ए भाई जिन में पड़ियो शीश रे ओम को करूं विनती करूं मैं बारंबार ए जी शरणे पड़ियो धनिया परे शरणों में लो दीन थे हो दया गुरुदेवन का ते देव हुए आप बड़ा जगदीश ए जी बेड़ी बवजल बीच में गुरुजी तार लोग स्वामी सतगुरु थे बादल परे मरा आज वहां पर बरसो नहीं रे अंदर बीजे आत्मा गुरुजी हरि हो बनरा पंडाल में सभी भगतजन विराजी दे बारों में मोहन भाई से नाउड़ा है तो गंगा माई रे पाठ माते पता नहीं थोड़ी कृपा करो
सतगुरु भगवान की, हर हर गंगे महादेव की, संत वीरमाराम जी महाराज की। इन भजन रे माई कयो है, सरस्वती मात शारदा ने शिवरो विद्यारो विनायक देव, वसनारी वाणी संतों पुराणी भाग पुराणे देवो बताए, राखो बीज भजो भगवत ने सकल कला मोटो संसार, दस में निकलंग देव उतरे तो बीज थावर दिन रूढ़ो बार। चंद्रावली बीज हेमावरणी नेम झाले कोई नर ने नार, करणीरा पोंडू पार उतरिया कर उपकारी वे लंग्या पार। राखो बीज भजो भगवत ने सकल कला मोटो संसार, दस में निकलंग देव उतरे तो बीज थावर दिन रूढ़ो बार। दुआपुर रे जुगरे माई पांडु 12 वर्ष तपस्या करी और सोमती अमावस और चंद्रावली बीज और इग्नि मुख दिनों कोनी, जिना पांडुए श्राप दियो कहते कुलजग में एकांत आओ पण थारो मौन कोई हुए को नहीं। तो अर्जुन जी भगवान श्री कृष्ण ने पूछियो कि सतजुगरो व्रत बताओ, सिद्ध स्वामी ने कयो व्रत है, तेता जुग मोय दुआपुर रो व्रत दाखो देवदाता ने कियो व्रत है कुलजुग रे मोय। ये भगवान 4 जुग है, 4 जुगरा अलग अलग मने व्रत बताओ। तो भगवान श्री कृष्ण धन्यवाद दियो अर्जुन के, कोई पूछे ही को नहीं, पूछे बिगर तो किने हणाऊ मैं के अमावस व्रत अर्जन सतयुग में कही जे न तित पूनम में तेता जुग माई, एकादशी रो व्रत है द्वापुर जुग में अर्जन तो चंद्रावली बीजे कुल जुग रे माई। अमावस व्रत सतयुग में मोटो है और तेता जुग रे माई पूनम में, और द्वापुर जुग रे माई एकादशी रो व्रत है और कुल जुग रे माई आ चंद्रावली बीज है। राखो बीज भज भगवत ने सकल कला मोटो संसार, 10 में निकलंग देव उतरे तो बीज थावर दिन रूढ़ो वार। तो फिर पासो अर्जुन जी श्री कृष्ण भगवान ने के मने 4 जुगर उम्र बताओ। तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन जी ने बतावे और कड़ी देव संभा होने भगत बीज कदी पलटे नहीं, जो जुग जाय रे अनाथ, ऊंच नीच घर अवतर लई पण वो रही संतरो रे संत। संत बड़े परमार्थी भीतला जोकारे तपत बुझावे और की दे भजन मोहिरे रंगा। ये सतजुगरी उम्र बताओ सिद्ध स्वामी हो, सतजुगरी उम्र बताओ सिद्ध स्वामी हो, तेरी उम्र है ते तारे जुगमा जिया
द्वापरी उम्र दाखो देवा दाता मोने द्वापरी उम्र दाखो देवा दाता मोने पितरी उम्र है नकुल जुगे मां जियो अरे जियो रे सतजुगरी है रे सतजुगरी है रे नौ सोरे वर्ष युंगर दुआ बोलरी रे अर्दन नौ सोरे वर्ष युंगर दुआ बोले रे अर्दन सभी वर्ष युंगर तुला जोगवान ये आए राखो बीजे भजो भगवत ने राखो बीजे भजो भगवत ने सकल कला ओ मोटो है संसार जियो अरे जियो रे दशहरे निकालना देवाया अवतारे दशहरे निकालना बीज भावर रूढ़ो हेवा जियो रे नरसे भागत रे बेले नरसे भागत रे बेले नैनो रे बारियो माया अरे एक गाड़े भगतारे होमे भारे संतारे होमे भारे अगला रे हरे में गाया बोलो।
सदगुरु भगवान की। तो भगवान कृष्ण ने अर्जुन जी पूछो के बाप जी 4 जुगारी मोने उम्र बताओ के सतजुगरी उम्र बताओ। सिद्ध स्वामी ने कितनी उम्र है तेता जुग माई। दोआपुर री उम्र दाखो देवदाता तो कितनी उम्र है कुल जुग रे माई। तो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन जी ने कहो है कि 1700 वर्ष उम्र अर्जुन सतयुग में कही जे 1300 वर्ष तेता जुग माई। 900 वर्ष उम्र है द्वापर युग में अर्जुन तो 26 है कुल जुग रे माई। 1700 वर्ष उम्र सतजुगरी बताई और 1300 है के तेता जुग माई और 900 वर्ष उम्र द्वापर युग में 120 वर उम्र है कुल जुग रे माई। राखो बीज भजो भगवत ने सकल कला मोटो संसार 10वें निकलंग देव अवतरे तो 30 थावर दिन रूडो बार। तो फिर अर्जुन जी श्री कृष्ण भगवान ने पूछो कि बाप जी 4 जुगारा मोने तीर्थ बताओ कयो कयो तीर्थ के। तो फिर पासो भगवान श्री कृष्ण अर्जुन जी ने तीर्थ बतावे और केड़ी देव संभावने। अर्जुन भगत आप रो कृपा करो कृष्ण मोरा। ज्ञान गुण देवो तो आप हो मेरे दीन थे दया। सतगुरु तीर्थ बतावो स्वामी जियो सतगुरु भक्त बतावो सिद्ध स्वामियो कलो है तीरथ ते तारे जुग मां जीवाए। अरे आए जीवाए नर गारू तीरथ सतयुग मेरे अर्जुन नर रे हरि गुरु सतयुग में है रे अर्जुन दया दी है तीरथ के जुग मां जिया रे पुष्कर रे तीरथ द्वापर युग में अर्जुन ते पुष्कर रे तीरथ द्वापर युग में रे ये गंगा है आकुल जुग मां जिया रे। अरे आए ये जिया रे आ ये हाँ
आयो रे सोमरियो पांडवारे पांडवारे लाखारे गोरख में पंडो धन भगवारे अरे तो गाड़ी भगवारे हमें भारे हमें भारे भगवारे हरे गाया बोलो सतगुरु भगवान की, श्री कृष्ण भगवान की, हर हर गंगे मात की। अर्जुन जी भगवान श्री कृष्ण ने कहो हे बाप जी चार जुगोरा मोने तीर्थ बताओ के सतजुगरो तीर्थ बताओ। सिद्ध स्वामी ने कहो तीर्थ तेता जुगमाई दुआ पुरो दाखो तीर्थ देवदाता तो कहो तीर्थ कुल जुगमाई। तो भगवान श्री दीनानाथ कृष्ण अर्जुन जी ने कहो है कि नर हरि गुरु तीर्थ है सतयुग में अर्जुन और गया जी है तेता जुग माए और पुष्कर रो तीर्थ है द्वापर जुग में अर्जुन तो गंगा मैया आया कुल जुग रे माए। नर हरि गुरु तीर्थ सतयुग रे माई है और गया जी तेता जुग में और पुष्कर तीर्थ है वो द्वापर जुग में ना गंगा है जो कुल जुग रे माई है। राखो बीज भजो भगवत ने सकल कला मोटो संसार दसवें निकलन देवा उतरे तो बीज थावर दिन रूढ़ो वार। तो अर्जुन जी भगवान श्री कृष्ण ने कहे हे बाप जी चार जुगर दान बताओ कयो कयो मने है के। तो फिर पासो कृष्ण भगवान अर्जुन जी ने कहे और केड़ी देव संभा होने